क्या आपको भी सर्दी शुरू होते ही 20-20 छींके आना, नाक बहना और आंखों से पानी आना, गले में रेशे का गिरना या फिर सिर में भारीपन महसूस होता है? डॉक्टर्स कहते हैं कि ये सब एलर्जी के सिम्टम्स हैं और अगर इनका सही समय पर इलाज नहीं किया तो ये क्रॉनिक भी बन सकते हैं। सो एलर्जी सफा एक आयुर्वेदिक हर्बल फॉर्मूला है जो न सिर्फ लक्षणों पर काम करता है बल्कि शरीर की इम्यूनिटी को एलर्जी के खिलाफ मजबूत बनाता है। बस रोज 1 चम्मच गर्म पानी के साथ ले और फिर कुछ ही दिनों में आप फर्क महसूस करेंगे। ट्रस्टेड, सेफ और नेचुरल एलर्जी सफा से अब कहें अपनी एलर्जी को अलविदा। अभी गूगल पर सर्च करें allergysapha.com।